फर्स्ट बार देखा जिंदगी में मैंने ये। हाँ फर्स्ट बार देखा इतने साल में। यार हम तो बहुत बार देख दिया है। हाँ आपने तो काफ़ी पानी आ चुका है, काफ़ी मिट्टी भी आ चुकी है, इसलिए अगर आप घर में तो घर में रहें। इसके आपसे 2-2.5 घंटे हो गया। घूमते हुए जाइए। ये देखिए भयानक, ये हनुमानगढ़ी से पहले पानी के धारे के पास में ये मलबा आ गया है और ये आधी रोड को कवर कर रहा है। वहाँ देखो, वो देखो स्लाइड इधर भी आ रहा है वो। पानी होगा इधर को।